हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं 5 मिनट्स रेसिपी। ये स्पेशली हमारे स्टूडेंट्स के लिए है जो आजकल बहुत बिजी हैं एग्ज़ाम की प्रिपरेशंस में और जो हॉस्टल में रहते हैं जिनके लिए कुकिंग करना पॉसिबल नहीं है। तो शाम की छोटी मोटी भूख के लिए ये बहुत ही हेल्दी और क्विक स्नैक है। इसके लिए हम गुआवा ले लेंगे यानी कि अमरूद, उसको अच्छे से वॉश करके क्लीन कर लेंगे और फिर उसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट यानी कि काला नमक और चाट मसाला। लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे एक नींबू का रस और इसे मिक्स करके आप इंजॉय करिए। अभी जैसे चेंज ऑफ वेदर हो रहा है उसमें गुआवा हमारे लिए बहुत हेल्दी ऑप्शन है क्योंकि इसमें बहुत सारा विटामिन सी होता है, तो ये हमारी इम्यूनिटी को इंक्रीज़ करता है।